है टर्नाडो ना, इसको बोलते हैं हिंदी में बॉन्डर। तो मतलब जैसे हम क्या कहते हैं, हवा में कभी जो बहुत तेज आंधी आती है ना, तूफान, तब वो धूल या उसके सामने जो भी उसका मिलकर बॉन्डर बना देता है। नीचे से क्या करता है, जो हवा वाली होती है वो नीचे से खूब दूर से रहता है घेरा, और ऊपर की तरफ पतला होता है, ठीक है। वो दूर दूर तक का सामान इकट्ठा करके गोले से घुमा के और सीधे क्या करता है, ऊपर आसमान की तरफ ले जाता है, फिर दूर तक, फिर ऊपर से गिराता रहता है, ठीक है। जैसे कभी देखे भी होंगे, उसके सामने जो भी लोग भी आ जाते हैं या छोटी मोटी चीजें जो भी है अपनी तरफ बाउंडर में ले उसको गोल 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 घुमा के सीधे ऊपर ले जाता है तेजी से, और वो चलती हुई दिखाई देती है ना। ऐसे पानी में भी होता है। पानी में क्या करता है, पानी में ऊपरी हिस्से में चौड़ाई होती है उसकी, दूर से ऐसे जो भी उसके सामने आ जाएगा उसको लेके गोल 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 घुमाते हुए उसको नीचे की तरफ ले जाएगा। तो बहुत गहरे, जितना ज़्यादा उसका बेस मतलब चौड़ा होगा उतना ज़्यादा उसकी गहराई होगी, ठीक है। वो नीचे की तरफ ले जाएगा। उसके सामने कुछ भी यदि सामने आ जाएगा उसको क्या है, घुमा के वो नीचे ही ले जाएगा, चाहे वो तैरने वाली चीज़ हो या गैर तैरने वाली चीज़ हो, जो भी हो क्या करना है वो नीचे भी ले जाएगी, ठीक है। माध्यम से हम उसको समझेंगे कि मतलब वो क्या कैसे आवाज़ आती है, किस तरीके से मतलब वो होता है, मतलब वो अपनी तरफ खींचता है। क्योंकि ऐसी चीज़ें तो हम बाहर रोज तो देख नहीं सकते है ना, किसी को देखने को मौका मिलता है, किसी को नहीं मिलता है। अब जो पानी के अंदर, समुद्र के अंदर वो आते हैं, वो कैसे होते हैं, कैसे दिखते होंगे, तो उसको हम इसके माध्यम से देखेंगे, ठीक है। ये है एक मतलब बीकर की तरह है, इसमें पानी भरा है और बस ये लाइट से चलेगा, ठीक है। जैसे हम इसको ऑन करेंगे तो ये धीरे धीरे थोड़ी देर बाद अपना सेम वैसे ही बाउंडर की तरह बन जाएगा, और इसको नज़दीक से यहाँ से देखेंगे तो सेम ये बाउंडर की तरह ही दिखेगा, ठीक है। और आवाज़ भी करना शुरू कर देगा। देखो वहाँ से ऑन करके देखो, ये देखो, अभी थोड़ी देर बाद देखना, अभी ये साफ पानी भरा है ना, कुछ नहीं दिख रहा है ना, अभी देखना ये बाउंडर की तरह बनने वाला है थोड़ी देर में। आवाज़ सुनाई दे रही है, अब देखो चेंज हो गया, आवाज़ चेंज हुई, इसका मतलब अब इसको नजदीक से देखो, देखो ये बाउंडर की तरह नीचे बना गया, ऊपर से चौड़ा हुआ, नीचे की तरफ पतला है ना। और आवाज़ भी देख लो, आवाज़ कैसे आ रही है। अब ये तुम मत सोचना कि ये मोटर की आवाज़ आ रही, मोटर की आवाज़ नहीं आ रही। देखना जो अंदर तो मैं रोक रहा हूँ, आवाज़ बदल गई, इसके मशीन की आवाज़ नहीं आ रही, मशीन की आवाज़ ऐसे आ रही है। अब जैसे इसको हटाऊंगा वो फिर बाउंडर भी हट गया। अब देखना, अब जैसे ही इसको हटाऊंगा इसका बाउंडर फिर से शुरू होगा, बन जाएगा, फिर से आवाज़ चेंज हो जाएगी, ये चेंज हो गई है ना। अब इसमें हम ये देखने प्रैक्टिकल करते हैं कि कागज़ हमारा क्या होता है, तैरता है, पानी में तैरता है ना कागज़, ऊपर डालते हैं कि तैरे के लिए, जैसे हम यहाँ से डालते हैं तो ये कहानी चाहिए, देखो नीचे, ये नीचे, ठीक है। हम कोई भी कागज़ डालेंगे, ये जबकि कागज़ क्या करेगा, हमारा तैरता है, लेकिन हम जैसे इसके नीचे यहाँ डालेंगे तो ये सीधे तैरेगा नहीं, नीचे जाएगा। अभी देखना, ये डालें, ये देखो नीचे गए ना। अब इसको कोई भी डाल के देखो, ये देखो नीचे दिख रहा है ना। मतलब जो भी सामान हमारा होगा डालेंगे, इसके बीच में आएगा, उस सबको क्या करेगा, नीचे ही ले जाएगा। ये बाउंडर का काम है। अच्छा, ये पानी वाला बाउंडर है ना। अब जब उसका वाला होता है, मतलब हवा में होता है ना, ये बाहर मतलब आंधी तूफान वाला होता है बाउंडर, तो उसमें क्या करता है, नीचे से ऊपर की ओर ले जाता है, नीचे जो भी आएगा उसको सब क्या करेगा, सेम ऐसे ही घुमाते हुए ले जाएगा। और एक चीज़ और देखना, जब इसमें डालोगे कोई चीज़ तो वो घूमती हुई जाएगी, बच जाएगी नीचे, वो बीच में नहीं रुक सकती, चाहे हल्की हो चीज़ या गहरी हो, भारी हो, कुछ भी। अभी देखना, बंद हो फिर डालना, ये चालू हो, देखो ये गया, ये नीचे नहीं, अब वो उसमें चोक ना हो जाएगी, ठीक है, समझ में आया।